दोस्तों मैं आज की इस वीडियो में आपको दिखाने जाऊंगा ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में, जो कि मैंने दोस्तों अमेजन से लिया है। और मैं आपको ये बता दूं कि इस ब्लूटूथ स्पीकर के साथ मुझे ये एक बस चार्जिंग केबल मिला है और कुछ भी नहीं मिला है। ब्लूटूथ स्पीकर की सबसे खास बात ये है दोस्तों कि आप इसे अपने मोबाइल से कनेक्ट कर से ब्लूटूथ के द्वारा चला सकते हो। साथ ही साथ मैं ये भी आपको बता दूं कि ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये इसमें आपको एफएम रेडियो भी चलेगा और ये यूएसबी केबल से भी आप कनेक्ट करके अपना गाना बजा सकते हो। दोस्तों एक और इसकी खास बात ये है कि इस ब्लूटूथ स्पीकर में आपको मेमोरी कार्ड लगा सकते हो और मेमोरी कार्ड लगाने के बाद आप इसे आराम से चला सकते हो। दोस्तों मैं ये दिखा दूं कि ये ब्लूटूथ स्पीकर जो है 2 से 3 घंटे तक आपको बैकअप देगा। और साथ ही साथ ये आप देख सकते हो कि ये ब्लूटूथ स्पीकर ऑन हो चुका है और ये आपको ग्लो करेगा। तो दोस्तों ये रात के समय में बहुत अच्छा दिखेगा और आप इसका डीजे का भी मजा ले सकते हो। दोस्तों मैं आपको ये भी दिखा दूं कि अगर ये आप कोई गाना प्ले करते हो तो इसको कैसे करना है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का ब्लूटूथ ऑन करना है। उसके बाद दोस्तों ये जो है ऑटोमेटिक पेयर हो जाएगा आपके मोबाइल के साथ। उसके बाद दोस्तों आपको कोई भी सॉन्ग प्ले कर देना है, आपका स्पीकर बजने लगेगा। दोस्तों मैं जैसा कि दिखा दूं कि मैं एक गाना प्ले किया हूँ। देख सकते हो दोस्तों कि ये स्पीकर बहुत ही अच्छा है और ये ऑडियो भी अच्छा है। और मैं अगर दूसरा गाना प्ले करना चाहूँ दोस्तों तो बस आपको कुछ नहीं करना है, उसके एक बटन को, ये वाले बटन को बस फॉरवर्ड कर देना है। तो दोस्तों इस ब्लूटूथ की कीमत है बस मात्र 200 से 300 के बीच में आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ 1 साल की वारंटी भी है। तो दोस्तों आप ये ब्लूटूथ स्पीकर अपने किसी भी उपयोग के लिए ले सकते हो। ये एक छोटे से स्मॉल रूम के लिए बहुत ही अच्छा स्पीकर है दोस्तों। और खास बात ये है कि आप वहाँ से गाना भी चेंज कर सकते हो बिना मोबाइल को अपने छुए। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें दोस्तों। थैंक यू।